नमस्कार दोस्तों, टेक इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल के और एक वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं दिखाऊंगा ये दो फैन रिपेयर करके। मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था और जिसमें बोला था कि आप लोग फैन रिपेयरिंग का वीडियो देखना चाहते हैं। उसमें से बहुत सारे लोग आप लोगों ने कहा कि फैन रिपेयरिंग का वीडियो देखना चाहता हूँ, तो इसीलिए मैं ये वीडियो लाया हूँ। तो आज मेरे पास एक सीलिंग और एक टेबल फैन आया है और दोनों का क्या प्रॉब्लम है उसमें से एक रिपेयर करके दिखाऊंगा आपको, क्योंकि अगर दोनों ही रिपेयर करके दिखाने लग जाऊँ तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो सीलिंग फैन को मैं दूसरे वीडियो में दिखाऊंगा, आज पहले टेबल फैन को दिखाता हूँ। तो चलिए आपको दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले देखिए, एक सस्ता टेबल फैन है और इसका प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ क्या है। देखिए प्लग, इसको लगाता हूँ बिजली के साथ और आप ध्यान से देखिए और सुनिए। सुन सकते हैं बहुत ही ज़्यादा आवाज़ हो रहा है। फैन तो चल रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा आवाज़ हो रहा है। तो ये किस लिए हो रहा है वो भी आपको बताऊंगा। अगर आपकी फैन नहीं घूमता है ज़रा सा भी, उसका अलग प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो उसको चेक करने के लिए आपको जो फैन का प्लग है, अगर नहीं घूमता है ज़रा सा भी, उसका अलग प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो मल्टीमीटर लेना पड़ेगा और इस मल्टीमीटर को आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, 150-200 में मिल जाएगा आपको। तो पहले आपको मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पॉइंट डाट टेस्टिंग जिसको बोलते हैं उसमें सेट करना पड़ेगा। आप इसमें ओम पे भी सेट कर सकते हैं, 200 ओम और 2000 ओम पे। तो मैं कंटिन्यूटी पॉइंट पे सेट कर दिया हूँ और उसके बाद आपको फ़ैन को हाई स्पीड में ऑन कर देना है। देखिए हाई स्पीड में दे दिया, उसके बाद दोनों प्लग में लगाना पड़ेगा। देखिए आपको 200 से 300 ओम दिखाएगा, मतलब आपका फ़ैन ठीक है। अगर इससे थोड़ा ज़्यादा भी दिखाता है, 350 दिखाता है, फिर भी ठीक है। तो ऐसे आपको चेक करना है पहले आपको फ़ैन को, क्योंकि इसका कोयल पूरी तरह से ठीक है। अगर नहीं दिखाता है उसके बाद तो मोटर को खोल के देखना पड़ेगा। यहाँ पर ओम अगर 200-300 दिखाता है फिर भी ख़राब हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर दो जो रनिंग कोयल का वायर है उसमें ये आता है, लेकिन कैपेसिटर में जो वायर कनेक्टेड रहता है उसका कनेक्शन यहाँ पर नहीं चेक कर सकते, उसको मोटर को खोल के चेक करना पड़ेगा। तो इसका क्या प्रॉब्लम है आपको दिखाता हूँ। पहले जो इसका पिंजरा है उसको खोल लेते हैं, जल्दी से खोल लेता हूँ। खुल जा, देखिए खोल दिया। इसके बाद ये तो पंखा घूम रहा है, बहुत ही फ्री घूम रहा है, लेकिन आवाज़ किस लिए हो रहा है वो आपको बताता हूँ। तो इसको खोलता हूँ पंखे को। पहले यहाँ पर एक स्क्रू है, इसको लूज़ कर दीजिए और उसके बाद खींचिए, निकल जाएगा। यार निकल, अरे यार निकल गया। तो इसका प्रॉब्लम है यहाँ पर देखिए, ऐसे पकड़ना पड़ेगा आपको और थोड़ा सा इधर इधर अप डाउन करना पड़ेगा, ऐसे ऐसे। तो आपको पता चलेगा यहाँ पर थोड़ा सा लूज़ है, मतलब इसका जो बूस है वो घिस चुका है। अगर ऐसे ऊपर नीचे होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर ऐसे ऐसे लूज दिखाता है इस तरह से, उसका मतलब इसका बूस ख़राब है। देखिए घुमाने से भी आवाज़ हो रहा है, तो इसका बूस ख़राब है। देखता हूँ पिछले वाला बूस और अगले वाला बूस कौन सा ख़राब है। इसको खोल लेता हूँ जल्दी से। पहले पीछे खोलता हूँ, यहाँ पर एक स्क्रू है, इसको खोल दिया। इस ढक्कन को हटा देता हूँ। जी हाँ, तो इसके बाद ये वायर्स को नहीं खोलना है। इसके बाद इस कैपेसिटर को खोल देता हूँ।
कैपेसिटर को लूज कर देता हूँ थोड़ा सा। लूज कर दिया। उसके बाद इसको खोलता हूँ। एक प्लायर लेना पड़ेगा और प्लायर से भी आसानी से खोल सकते हैं आप। प्लायर से देखिए खोल रहा हूँ। और एक प्रॉब्लम दोस्तों, हर बार ये नहीं प्रॉब्लम होता है, क्योंकि कुछ बार तो ये जो गिर जाता है फैन, उसके वजह से भी ये आवाज़ निकलता है। लेकिन इस फैन में जो बूश है वो ख़राब हुआ है, क्योंकि मुझे बहुत सालों का एक्सपीरियंस है, इसीलिए मुझे पता चल गया। नहीं तो ये जो 4 नट बोल्ट है, इसको सही से कसने से भी ठीक हो जाता है। तो इसको तो मैंने कस के देख लिया था, फिर भी नहीं ठीक हुआ। मतलब इसका जो बूश है वो ख़राब है। जल्दी से खोल लेता हूँ। निकल गया। और इस फैन का मुझे लगता है जो अगले वाला बूश है वो ख़राब है। यहाँ पर थोड़ा सा गंदगी हो गया है, इसीलिए नहीं निकल रहा है, नहीं तो ये आसानी से निकल जाता है। बूश को खोलने के लिए यहाँ पर 2 आप देख रहे हैं यहाँ पर कील, इसको निकालना पड़ेगा। तो निकाल लेता हूँ पहले, यहाँ पर तो नहीं होगा। देखिए बहुत मुश्किल से एक कील निकाला हूँ, जो कि एल्युमिनियम का था, और खोलने के बाद ये टूट गया, क्योंकि ये सील्ड रहता है। देखिए, तो यहाँ पर हमारा बूश है, उसको निकालता हूँ। इसको हटाता हूँ, इसको भी हटाता हूँ। और यहाँ पर ये हमारा बूश, ये है बूश, और ये घिस जाता है ज़्यादा, उसके वजह से आवाज़ निकलता है। ज़रा सा भी अगर घिस जाता है, इसीलिए आवाज़ निकलता है, क्योंकि ये परफेक्ट होना चाहिए, नहीं तो आवाज़ निकलता है फैन से। ज़्यादा चलने की वजह से होता है ये फैन। तो इसको बदलते हैं। और इसका कीमत बहुत ही सस्ता होता है, 5-10 रुपये के अंदर ही मिल जाएगा आपको। 10 रुपये से कम होता है कीमत इसका। देख सकते हैं, मैं बहुत सारे लाया था। तो यहाँ से एक बूश निकालता हूँ। ये रहा हमारा नई बूश। इसका नंबर भी आप देख सकते हैं, नंबर रहता है, क्योंकि मुझे पता है इसी का ये बूश है। हम देख सकते हैं, साइज पे पता लगा सकते हैं साइज देख के। तो आपको इसके बाद चेक कर लेना है फिट होता है कि नहीं। ज़रा से भी लूज नहीं होना चाहिए। तो ये बहुत ही परफेक्टली फिट हो रहा है। इसको लगाता हूँ। सेम उसी तरह से लगाना है। पहले आपको बूश को रखना है, ऐसे बूश को रखिए। उसके बाद ये जो पैड है इसको रखना है। उसके बाद इसको रखना है ऐसे। उसके बाद फाइनली इसको देखिए रख दिया। उसके बाद एल्युमिनियम की कील से भी लगा सकते हैं, यहाँ पर सील्ड कर सकते हैं हथौड़े से। तो अभी मैं कुछ नट बोल्ट लगाऊंगा, क्योंकि मेरे पास एल्युमिनियम का जो कील है वो नहीं है। तो ये जो नट बोल्ट आप देख रहे हैं, ये स्विच का नट बोल्ट होता है, इलेक्ट्रिक स्विच का। तो इसको भी आप आसानी से खरीद सकते हैं।
तो उसके लिए हमें यहाँ पर जो होल है इसको थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ेगा। तो वो कर लेता हूँ और फिट कर देता हूँ सभी स्क्रू को यहाँ पर। उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं होल कर लिया और उसके बाद आसानी से ये जो बोल्ट है छोटे छोटे वो आसानी से चल जाएगा। देखिए, तो इसको मैं कैसे किया, मेरा जो होममेड स्क्रू ड्राइवर है उसकी मदद से। और बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करता है आपके पास तो स्क्रू ड्राइवर भी नहीं है, आप कैसे ये काम करते हैं। दोस्तों ये ऐसा नहीं है, मेरे पास स्क्रू ड्राइवर भी है, लेकिन इस जो कंपनी के तरफ से स्क्रू ड्राइवर आता है उससे मेरे काम अच्छे से नहीं बन पाता है। इसीलिए मैं पर्सनली बना लिया हूँ खुद से एक स्क्रू ड्राइवर, जो कि बहुत ही मजबूत और बहुत ही जो इफोर्डेबल है, उसको कहता है इफोर्डेबल है। इफोर्ट नहीं दोस्तों, कंफर्टेबल सॉरी, कंफर्टेबल है। तो हो गया, अब उसको लगाता हूँ। इस होल को भी ज़्यादा करना पड़ेगा। तो उसके बाद सभी नट बोल्ट को लगा देता हूँ। तो हमारा बुश लग चुका है। उसके बाद इस रोटर को लगाता है, रोटर को लगा दिया और अच्छे से घूम रहा है। उसके बाद मेन आर्मेचर में लगाता है और सही से आपको लगाना है। ये जो होल है उसको यहाँ पर देखना है, जैसे था वैसे ही लगाना है। लगा दिया और उसके बाद थोड़ा सा घुमा के देखना है सही से लगा है कि नहीं। और यहाँ पर फिर से आवाज़ निकल रहा है, मुझे लग रहा है जो पीछे वाला बूस है वो भी ख़राब है, इसको भी बदलते हैं। उसके बाद नट बोल्ट को अच्छे से कस देना पड़ेगा आपको, बैलेंस करके सभी को, नहीं तो आपका जो मोटर है नहीं घूमेगा। बहुत ही बैलेंस करके टाइट करना है। ऐसे एक हाथ से घुमाना है मोटर को और एक हाथ से बैलेंस करके आपको टाइट करना है। देखिए बहुत अच्छे से घूम रहा है, देखिए फ्रीली घूम रहा है, मतलब सही है। पिछले वाला बूस्ट मैंने नहीं चेंज किया, तो मैंने देखा कि प्रॉब्लम इस पुली में था, इसको जो भी कहे आप, इसमें था। तो अगर इस बार चेंज करना पड़े तो इसको चेंज करना पड़ेगा पूरा ही। तो मेरे पास तो है, आप देख सकते हैं बहुत सारे। थोड़ा सा ऑयल दे दिया और मोबिल दे दिया यहाँ पर, और अच्छे से चल रहा है, कोई नॉइज़ नहीं। तो इस ढक्कन को लगाता हूँ। अरे इधर से लगा दिया। पंखे को लगाता हूँ, मेरा पंखा स्क्रू खुल गया है, इसको लगा देता हूँ पहले थोड़ा सा। जो स्क्रू है एक खुल गया था, थोड़ा सा लगा देता हूँ ऐसे। उसके बाद मोटर पे यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा फटा हुआ हिस्सा है, इसमें लगाता है स्क्रू को। इसे लगा दिया और स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर देना पड़ेगा।
कस देता हूँ। कस दिया। तो ये रहा हमारा फैन, पंखा लगा दिया हूँ। चलिए अब चला के देखते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल भी डाला था, मोबिल, ताकि अच्छे से फ्री हो सके। तो चलिए चला के देखता हूँ। मेरा प्लग बिजली के साथ लगाता हूँ और संभाल के करना है दोस्तों, इसको टच नहीं करना है, क्योंकि इसका जो पिंजरा है वो कभी कभी शॉर्ट भी हो सकता है। तो लगाता हूँ बिजली के साथ, ऑन करता हूँ। देखिए चल रहा है, कोई नॉइज़ नहीं। मीडियम, बहुत ही तेज़ी से घूम रहा है। हाई, बहुत ही तेज़ी से घूम रहा है। तूफ़ानी हवा दे रहा है और पहले का जो आवाज़ था वो नहीं आ रहा है। ये फास्ट मतलब लो में, मीडियम, हाई, बहुत तेज़ी से हवा चल रहा है। तो हमारा फ़ैन रिपेयर हो चुका है। तो आपको वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसे ही वीडियो आप फ्यूचर में पाते रहें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।